Hi guys, welcome back to my channel Kahoot Gaming 919 and we are playing Granny Chapter 2 and we are escaping door with Granny. और उन लोगों ने और गेम भी खेले लेकिन हम लोगों को इसके अलावा भी पसंद नहीं आया। लेकिन ग्रैनी में जो मज़ा है ना वो और किसी गेम में नहीं। ग्रैनी एंड कमला में हाँ हम लोग स्किप नहीं कर पाए थे लेकिन इसमें ज़रूर स्किप करेंगे। और अगर आप लोग चाहते हो तो हम लोग कल लाइव गेमिंग करेंगे। टुडे मेरे ख्याल से 25 है, क्रिसमस है आज 25 डेट है और आज क्रिसमस है। हम लोग 26 को या 27 को एक बार लाइव गेमिंग करेंगे। तो अगर आप लोगों को देखना हो तो आप लोग देख सकते हैं। मैं अपने चैनल पे मतलब डिटेल्स दे दूँगा कितने टाइम कब लाइव गेमिंग। पोस्ट पे पोस्टर डाल दूँगा मैं एक, तो आप लोग चेक कर लेना। चलो गन भी मिल चुकी है तो मेरे ख्याल से आईसीयू वाले चच्चा इसमें है नहीं, और अगर होंगे तो उनको भी दिखा दो बार मेरे ख्याल से ऊपर ही होगा। मेरी आईडी पे मतलब किसी का वो आया था कमेंट कि आप अपना फेस रिवील करो, तो जब आप लोगों के सपोर्ट से मेरे चैनल पर 500 सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे उसके बाद मैं अपना चैनल मतलब अपना फेस रिवील करूँगा। भागने ही नहीं दिया। चलो कोई बात नहीं, इसमें अपन स्किप हो ही जाएगा। डे 2 में तो स्किप कर ही देंगे मेरे ख्याल से। चाची आएगी धीरे धीरे से। आ चुकी है चाची। मान सकते हैं चाची एक बार तो और माफ कर देती। चलो अब अपन ये ब्रांच होता है क्या होता है मतलब नट कसने के लिए ढीला करने के लिए उसको लेके आ गए। यानी कि स्क्रू तो कर नहीं सकते क्योंकि उसके स्क्रू पहले से ढीले हैं, वो टाइट नहीं हो सकते, लेकिन इसके तो कर सकते हैं।
सपोर्ट से मेरे चैनल पर 1 महीना हुआ है और 82 सब्सक्राइबर्स हो गए, इसके लिए थैंक यू। लेकिन व्यूज़ और बढ़वाइए आप थोड़े थोड़े। आपको और जो गेम खेलते देखना चाहते हो आप लोग बताइए, मैं वो गेम खेलूँगा। यहाँ से ग्रैनी नीचे गई है पर हेडशॉट लगाऊंगा इस पे, उसकी जगह मैं हेडशॉट लग गया। मस्ती कर रहा था इसके साथ, मेरे साथ मस्ती हुई यार। ये अपना 3rd या 4th डे है, सोच तो रहा था 2nd डे में पार हो जाएगा, लेकिन 2nd डे में स्किप कर लेते हैं अगर ये ग्रैनी पीछे नहीं मुड़ती अभी तो। ग्रैनी वेयर आर यू, अब आ जा। अब तो क्या बोलते हैं उसको, दिन एक एक हाथ करेंगे, तेरी मौत मेरे हाथ में रखी है। फिर यहाँ से नीचे स्किप करना ही पड़ेगा तो, क्योंकि ये लास्ट डे है हमारे पास। लंबा रखेगा मेरे ख्याल से ग्रैनी नहाने भी होगी अभी तुम्हारा, तो बाहर कुछ नहीं सकता ग्रैनी कभी भी पड़ी है। इसमें कुछ भरोसा है, चलो वेपन किए। ऊपर और रखे हुए हैं, ऊपर आप चेक करते हैं इसमें और क्या क्या है। यहाँ पे भी एक बॉक्स रहता है, इसमें शायद पैडलॉक मिल सकता है, आपको पैडलॉक मिल गया। इसके हो चुका है, बस अपन को हैमर, और नहीं हैमर की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्रोबार चीज़ें हो जाएगा इसके। असली तुम्हें तेरे को उड़ा देगा, काला उड़ा देगा, बोला था उड़ा देगा, सुना ही नहीं इसने। उठाते हैं वहाँ के, वो हटाते हैं। देखो बेचारी हेड डाउन करके सो रही है, स्कूल में पनिशमेंट मिली थी। Door escape is completely done. यहाँ पे padlock, अब हैमर यहीं कहीं फेंका था, नीचे है, इधर नीचे डला हुआ मेरे ख्याल से, नीचे ही है इधर, नीचे ही है इधर, इधर नीचे ही है मेरे ख्याल से, इधर ही फेंका था सामने। हाँ ये है, मिल गया। चलो गाइस, इसकी हो चुका है, बाय। अभी देखना ग्रैनी कैसे देखेगी, इसका बाहर से घर देखिए, ग्रैनी तुम्हें घर नहीं दिखा देगी, दांत लाल लाल दिख रही है, उसके दांत